Subscribe to his YouTube channel and press the bell icon so that you never miss any update. हेलो फ्रेंड्स, मैं श्याम वर्मा एक बार आपका फिर से केमिकल पीडिया में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा न्यू टॉपिक है वो है फर्नेस, और आज हम फर्नेस के ड्राफ्ट के बारे में बात करेंगे। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आई थी कि सर फर्नेस और उसके ड्राफ्ट के बारे में बताइए, तो उस वीडियो को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं, क्या है फर्नेस और क्या है ड्राफ्ट। तो पहले हम बेसिकली बात करेंगे फर्नेस के बारे में, क्या होता है हमारा फर्नेस के बारे में आज हम बात करेंगे पहले। तो बेसिकली अगर हम इसकी डिफिनेशन की बात करें तो फर्नेस हमारा वह इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट होता है जिसके थ्रू हम किसी भी फ्लूइड के टेम्परेचर को गेन करते हैं, टेम्परेचर राइज करते हैं। वो गैस भी हो सकता है और लिक्विड फेज भी हो सकता है, बस उसका टेम्परेचर को हम हाई करने के लिए फर्नेस का यूज करते हैं। इसमें कोई भी अगर लिक्विड है तो वेपराइज नहीं होता, या वेपराइज होगा तो नॉर्मली, लेकिन बॉयल नहीं होगा। जैसे मैंने पिछली वीडियो में बॉयलर के बारे में बताया था, तो उसमें लिक्विड बॉयलर में बॉयल हो रहा था, लेकिन इसमें क्या होगा, फर्नेस में बस हम उसके टेम्परेचर को हाई करने के लिए फर्नेस यूज करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कि फर्नेस क्या है, उसके ड्रॉप। तो मैंने फर्नेस के बाद बताया कि फर्नेस वह इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट होते हैं जिसके थ्रू हम किसी भी फ्लूइड का टेम्परेचर राइज करते हैं। तो अब बात करेंगे कि सर फर्नेस तो हमारा हो गया, फर्नेस ढेर सारे हमारे होते हैं, बैलेंस ड्राफ्ट फर्नेस, फोर ड्राफ्ट फर्नेस और हमारा इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फर्नेस। तो पहले बात करेंगे ये ड्राफ्ट क्या है, जो ड्राफ्ट टर्म आ रहा है उसके बारे में बात करेंगे। ड्राफ्ट ये होता क्या है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन इसमें आती है कि सर ये ड्राफ्ट क्या है। तो ड्राफ्ट बेसिकली प्रेशर डिफरेंस होते हैं। अब प्रेशर डिफरेंस है, कैसे कैसे प्रेशर डिफरेंस है, मान लेते हैं ये हमारी फर्नेस थी, ठीक, फर्नेस थी। तो कोई अगर हम कंबसन एयर इसमें इन करा रहे हैं और इसका प्रेशर मान लेते हो 2 kg प्रेशर है, इसका 2 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर है, और इसका मान लेते हैं 1 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो इसके बीच जो डिफरेंस होगा, प्रेशर डिफरेंस, उसे बोलते हैं ड्राफ्ट। अब तो आपको क्लियर होगा। और एक ड्राफ्ट क्या बोलते हैं, इनके बीच में बोल सकते हैं हम। दूसरा क्या होता है, जो यहाँ से निकलती है गैसें, जो गैसें निकल रही है, इसके प्रेशर और फर्नेस के अंदर जो प्रेशर है उसके बीच के डिफरेंस को भी हम ड्राफ्ट बोलते हैं। तो अब आप कंफ्यूजन मत होइएगा, कोई भी पूछे आप बेसिकली बता सकते हैं कि जो हम एयर इनलेट कराते हैं और फर्नेस के अंदर का जो प्रेशर डिफरेंस होता है उसे हम ड्राफ्ट बोलते हैं। या बोल सकते हैं जो फर्नेस से हमारी गैस निकल रही है और फर्नेस के अंदर जो प्रेशर है उसे बोलते हैं हम ड्राफ्ट। ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन कि ड्राफ्ट कितने टाइप के होते हैं, फर्नेस कितने टाइप के होते हैं। तो चलिए देखते हैं फर्नेस में ड्राफ्ट कितने टाइप के होते हैं। तो बेसिकली फर्नेस में जो ड्राफ्ट होते हैं वो 3 टाइप के होते हैं, और उसको क्लासिफाई करने से पहले उसके हम देख लें स्ट्रक्चर। जो ड्राफ्ट होता है उसको हमने 2 पार्ट में डिवाइड किया है। 2 पार्ट कौन कौन से है हमारा, एक तो है नेचुरल ड्राफ्ट, और दूसरा जो हमारा है वो आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियल ड्राफ्ट। अब जो ये आर्टिफिशियल ड्राफ्ट है उसे हमने 3 कैटेगरी में डिवाइड किया है। 3 कैटेगरी देखते हैं कौन कौन सा है। एक कैटेगरी जो हमारा है वो है फोर्स ड्राफ्ट। दूसरा जो हमारा है वो इंड्यूस्ड ड्राफ्ट। तीसरा जो हमारा है फोर ड्राफ्ट होगा, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट होगा, वो बैलेंस ड्राफ्ट। ठीक। तो अब हम एक एक करके बात करेंगे क्या होता है नेचुरल ड्राफ्ट, क्या होता है आर्टिफिशियल में, ये तीनों ड्राफ्ट। तो चलिए देखते हैं इनके बारे में क्या क्या होते हैं। तो पहले हम फिगर के द्वारा समझेंगे। आपको ऐसे नाम मैं डायरेक्ट बताऊंगा तो नहीं समझ में आएगा, अगर मैं आपको फिगर दिखा के समझाऊंगा तो ज़्यादा क्लियर होगा। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। पहले हम फर्नेस को बनाते हैं। मान लेते हैं हमारा ये फर्नेस था, ठीक, ये हमारा फर्नेस है। इसमें हमने जो भी मटेरियल रखना होगा बर्निंग के लिए, कोल भी यूज करते हैं। मैंने पिछली वीडियो में बताया था बर्निंग के लिए हम कोल भी यूज कर सकते हैं, फ्यूल गैस भी यूज कर सकते हैं, या ऑयल यूज कर सकते हैं, या नेचुरल गैस यूज करते हैं, और कई कई छोटी इंडस्ट्री में बगास यूज करते हैं, ठीक। तो मान लेते हैं यहाँ पर हमने कोल को किया, हमने कोल से कंबसन कराना स्टार्ट किया, ठीक। और कैसे कंबसन होगा, यहाँ पर हम कंबसन एयर प्रोवाइड कराएंगे। जब हीट होगा यहाँ से हम गैस देंगे, फ्लू गैस या कोल भी, और कंबसन एयर, तो बर्निंग कंप्लीट होगी, ठीक। अब जो यहाँ से गैसें निकलती हैं इसके ऊपर एक बॉयलर लगा होगा आपका, यहाँ बॉयलर लगा होगा
जिसमें हमारे लिक्विड फिलअप होते हैं, हमारी वाटर फिलअप होगी जिसकी स्टीम जनरेट होती है। ठीक, अब क्या करते हैं, ये हम लिख दें इसका नाम फर्नेस। अब पूरा देखेंगे तो अभी सर्कल आपको समझ में आया कि हो क्या रहा है। ये फर्नेस है, ये बॉयलर है। ठीक, अब बॉयलर की इफिशियंसी को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, जो यहाँ से फ्लू गैसें निकली उसको हम ले जाते हैं इकोनोमाइजर में, इसे बोलते हैं इकोनोमाइजर क्या करता है, इकोनोमाइजर में पहले से हम बॉयलर फीड वाटर देते हैं, इसमें हम बॉयलर फीड वाटर देते हैं। बॉयलर फीड वाटर क्या करता है, इस फ्लू गैस की हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है और इसको हम ले जाकर बॉयलर में दे देते हैं, जिससे क्या होगी, बॉयलर में हम जब बॉयलर फीड वाटर गर्म देंगे तो इसकी इफिशियंसी बढ़ जाएगी, क्योंकि इसे हीट कम देना पड़ेगा। इसलिए क्या करते हैं, इस फ्लू गैस को इकोनोमाइजर में देते हैं और इस बॉयलर फीड वाटर को गर्म कर लेते हैं, क्योंकि फ्लू गैस है हमारी, इसकी हीट को यूटिलाइज जितना कर ले उतना सही है, एनवायरनमेंट में ऐसे ही नहीं छोड़ सकते हैं। ठीक, अब क्या होगा, इस इकोनोमाइजर से जो हमारी फ्लू गैस निकली उसको हम क्या करते हैं, एयर प्री हीटर में ले जाते हैं, क्योंकि अभी भी हमारे पास टेम्परेचर है, इसको ले जाते हैं हम एयर प्री हीटर में ले जाते हैं। एयर प्री हीटर में क्या होता है, हम एयर को यहाँ से गर्म करते हैं। जब एयर हमारा गर्म हो गया तो इस एयर को हम ऐसे वेस्ट नहीं करते हैं, इस एयर को हम लाते हैं फर्नेस में दे देते हैं। फर्नेस में जब हम कंबसन में मतलब प्री हीटेड एयर देंगे तो क्या होगा, कंबसन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा, फ्यूल की कंजम्पशन भी हमारी कम होगी। ठीक है ना, जब पहले से हीट अप देंगे तो कंजम्पशन कम होगी। अब जो यहाँ से हमारी फ्लू गैसें निकलती हैं, यहाँ पर हमारी एक स्टैक या चिमनी लगी होती है, स्टैक या चिमनी, इसे STAC के स्टैक या चिमनी। अगर इंडस्ट्रियल लैंग्वेज में आप बात करेंगे तो इसे स्टैक बोलते हैं और जनरली बात करें तो चिमनी। ठीक, तो क्या हुआ कि जो यहाँ से फ्लू गैसें वो नॉर्मल नेचुरल रूप से यहाँ से स्टैक से निकल जाती हैं। तो ये जो हमारा फिनोमेना था टोटल, इसे बोलते हैं नेचुरल ड्रॉप। मतलब जो यहाँ से फर्नेस से हमारी फ्लू गैसें निकली वो अपने यहाँ पास होकर हमारी स्टैक से निकल जाती हैं। अब इसी में हम आपको बताएंगे कि क्या होती है हमारी, पहला क्या था, ये तो नेचुरल हो गया हमारा। अब जो हमारा आर्टिफिशियल में आता है वो क्या होता है, फोर्स ड्रॉप। फोर्स नंबर 3 आता है इंड्यूस्ड, इंड्यूस्ड हो गया। और चौथा क्या आया था हमारा, बैलेंस। अब हमने नेचुरल तो पढ़ा, अब बात करेंगे हम फोर्स ड्रॉप के बारे में कि फोर्स ड्रॉप क्या होते हैं। तो फोर्स ड्रॉप में हमें कुछ नहीं करना है, सेम सर्कल हमारा यही होता है। बस क्या करते हैं, जहां से हम एयर को सप्लाई करते हैं वहां FD फैन लगा देते हैं। FD फैन मतलब फोर्स ड्रॉप फैन। फोर्स ड्रॉप फैन क्या करता है, जो कंबसन एयर है उसे हाई फ्लो रेट से फर्नेस में इन कराता है। हाई फ्लो रेट से जब इन कराएगा तो जो ये फ्लू गैसें होंगी वो काफ़ी हाई वेलोसिटी से जाएंगी। काफ़ी हाई वेलोसिटी से जब जाएंगी तो स्टैक से आराम से बहुत तेज़ी से स्टैक से निकल जाएंगी। अगर नेचुरल से मान लो थोड़ा थोड़ा ही निकल रहा फ्लू गैस, तो जब हम यहाँ FD फैन लगाएंगे तो काफ़ी जितने अमाउंट में हमें स्टैक से निकालना है गैस वो आराम से यहाँ से निकल जाएगा। तो ये तो आपको समझ में आएगा। जब FD फैन मतलब फोर्स ड्रॉप की बात करेंगे तो हमारा फर्नेस से पहले FD फैन लगे होंगे। ठीक, अब हम बात करेंगे, दूसरा तो हो गया, अब बात करेंगे इंड्यूस्ड ड्रॉप क्या होते हैं। तो इंड्यूस्ड ड्रॉप में हमें कुछ नहीं करना है, इंड्यूस्ड ड्रॉप में हमें ये FD फैन नहीं लगे होते हैं, इंड्यूस्ड ड्रॉप में कोई फैन आगे नहीं लगे होते हैं। उसे क्या करते हैं, जो हमारा एयर प्री हीटर और स्टैक होता है उसके बीच में हम ID फैन लगा देते हैं, ID फैन, इंड्यूस्ड ड्रॉप फैन लगा देते हैं। ये इंड्यूस्ड ड्रॉप फैन क्या करता है कि जो हमारी यहाँ कंबसन हुई, जो फ्लू गैसें निकल रही यहाँ से उसे खींचता है। मतलब जैसे होता है वैक्यूम क्रिएट करना, ये उसे खींचता है अपनी तरफ और खींच के क्या करता है, स्टैक से निकाल देता है। तो ये हमारा फिनोमेना जो होती है वो होती है इंड्यूस्ड ड्रॉप में। अब हम बात करेंगे ये बैलेंस ड्रॉप क्या होता है। तो बैलेंस ड्रॉप में बेसिकली कुछ नहीं होता। बैलेंस ड्रॉप में जो हम ये कंबसन एयर भेज रहे हैं तो यहाँ पहले हमारा क्या लगा हुआ था, FD फैन मतलब फोर्स ड्रॉप फैन यहाँ लगा था, और इंड्यूस्ड में क्या लगा था, ये स्टैक और एयर प्री हीटर के बीच में ID फैन। तो बैलेंस ड्रॉप में क्या होता है, FD फैन भी लगे होंगे और ID फैन लगे होंगे, दोनों बैलेंस करके इसको मतलब इस फिनोमेना को बैलेंस बनाए रखेंगे कि इतने अमाउंट में FD देंगे उतने अमाउंट में ID वहां से निकालेगा।
बेसिकली जो हमारी इंडस्ट्री में आजकल फर्नेस यूज की जा रही है वो बैलेंस ड्रॉप फर्नेस ही यूज की जा रही है, क्योंकि इसमें हमारी क्या होती है, जो इफिशियंसी होती है फर्नेस और स्टैक से इन्वायरमेंट, सबसे जरूरी बात है इन्वायरमेंट में पोल्यूशन बहुत कम से कम होना चाहिए, और हम ऐसे हॉट गैसों को यहाँ पर नॉर्मली नहीं छोड़ सकते हैं, इसलिए हमने इतने इतने पार्ट यहाँ पर लगाए हैं। जनरली हम फ्लू गैस तो यूज नहीं कर सकते थे पहले, जब तक नई टेक्नोलॉजी आई थी। इसे क्या करते थे, स्टैक से छोड़ देते थे। स्टैक से छोड़ने से एक तो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ता था जो ग्लोबल वार्मिंग का है, दूसरा जो इसमें गैसें होती है वो पोल्यूशन करती थी। इसी को बचाने के लिए क्या करते हैं, हमने बॉयल से उसकी हीट को यूटिलाइज किया, इकोनोमाइजर से यूटिलाइज किया, एयर प्रीहीटर से अपना काम किया, तब उसे हम छोड़ते हैं। तो ये जो बेसिकली फिनोमेना हमारा था वो थी फर्नेस के बारे में और ड्रॉप के बारे में। तो आपको मैं उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ समझ में आ गई होंगे। ड्रॉप मैंने बताया कि जो हम चीज़ इनलेट कराते हैं उसका प्रेशर, और फर्नेस के अंदर का प्रेशर के डिफरेंस को ही बोलते हैं ड्रॉप। उम्मीद करता हूँ आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आई। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल कमेंट करें, मैं आपका आंसर जरूर दूंगा जितना जल्दी से जल्दी हो सकता हो। और आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे मेरे जो केमिकल पीडिया चैनल है उसको फॉलो करें, जिससे मैं क्विज जो अपलोड करता रहता हूँ उससे आपका फायदा होगा एग्जाम के लिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।